एक मुस्कुराहट बता देती है आपकी तंदुरुस्ती का राज। किंतु कुछ तकलीफें जैसे खांसी, सर्दी, एलर्जिक कफ, बंद नाक कर सकते हैं आपकी जिंदगी परेशान। लेकिन अब आयुर्वेदिक औषधियां जैसे हल्दी, तुलसी, अदरक और काली मिर्च ने कैद कर लिया है इन तकलीफों का इलाज इस आयुर्वेदिक कफ सिरप में। जी हाँ, हल्दी कफ। हल्दी और तुलसी का असर करे सर्दी और खांसी को बेअसर।